Good morning to everyone. We have started with accounting for incomplete records. You can also call it single entry, where complete information of accounts is not available. You know, you have this accounts subject from your 11th standard. So you know that for every debit, there is a equal credit. दो इफेक्ट होता है, ड्यूअल एंट्री बोलते हैं हम इसको अकाउंट्स में. तो अगर ड्यूअल एंट्री के हिसाब से डेबिट क्रेडिट एस्पेक्ट नहीं दिया, सिर्फ ट्रांजैक्शंस दिया है, तो अ स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर, अ ओनर हु इज हैविंग अ स्मॉल बिजनेस, ही विल नॉट बी इन अ पोजिशन टू हैव हाई लाइक टू कीप well qualified accountants in his business, unko afford nahi kar payega. So what he will do, he himself will maintain the accounts, he will have a diary or a notebook wherein he will record all the transactions, important business transactions. But here in this chapter, what you will have to do, transactions are given, but you'll have to prepare final accounts from the same information. So, यहाँ पे आपको समझेगा कि जहाँ पे ये स्मॉल स्मॉल इंफॉर्मेशन दिया है, इसको कैसे हम कन्वर्ट करेंगे फाइनल अकाउंट में. तो उसके लिए व्हाट आई हैव डन इन द प्रीवियस लेक्चर इज आई हैव एक्सप्लेन्ड यू डेटर अकाउंट, क्रेडिटर अकाउंट, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट एंड बिल्स पेएबल अकाउंट. सो नाउ वन सम ऑलरेडी वी हैव डन. सो नाउ लेट अस कम टू द नेक्स्ट सम. In front of your screen, Mr. Vikas gives you the following information to find out total sales. अब sales तो very बहुत ज़्यादा important है. Final accounts में, trading account में sales आता है, credit side में buy sales. तो ये information हमें क्या करना है? Find out करना है. So what is given? Balance as on 1/4/2017. This will be the opening balance 1st April. Business jab start hua current year. Dekho, every year you finalize your accounts because every year you want to know whether the business has made a profit or a loss. So that's why final account is important. So यहाँ पे ये जो balance दिया है, ये opening balance है. लेकिन किसका sales किससे समझ में आते हैं? कौन सा सेल्स? आई एम टॉकिंग अबाउट क्रेडिट सेल्स. तो ये बैलेंस किसका रहेगा? व्हेन इट इज अ फुल फ्लेज सम, दे विल गिव यू दैट दिस इंफॉर्मेशन इज अबाउट डेटर्स. डेटर्स आर आवर कस्टमर हुम वी सेल गुड्स ऑन क्रेडिट. सो ये ओपनिंग डेटर्स है. ये क्या है? ओपनिंग डेटर्स है. दीज आर दोस कस्टमर टू हुम वी हैव सोल्ड गुड्स ऑन क्रेडिट बट वी हैव नॉट मेड, दे हैव नॉट पेड अस द मनी. सो ओपनिंग डेटर्स कितना है? 70,000. इतना पैसा मिलना है डेटर्स से. फिर बिल्स रिसीवेबल, रिसीव्ड. यहाँ पे हमने क्या किया है? हमारे डेटर्स को हमने कन्वर्ट किया है बिल्स रिसीवेबल में. डेटर्स, वी नो दैट इनसे फ्यूचर में पैसा मिलना है, बट कैन यू से एग्जैक्टली व्हेन दिस डेटर्स विल मेक अ पेमेंट? दे मे ओरली से that I will give you money next week, but does that make a obligation on them ki nahi next week ko inko compulsory paisa dena hi hai? Ab kitne log, they will say orally that I will give money next week, I will give money after 1 month, but then is it compulsory? They will, what they have told that they will do. Aap log aise bola hai ki ha aise karenge, but kisi ke bolne ka hum 100% confirmation le sakte hai? But when you sign a legal document and you say ki next week this and this date I will be making the payment, then it becomes a legal obligation. Kyunki wo legal document mein sign kiya hai, to hum, hamare liye ek proof ban jata hai ki wo date mein paisa zyada, man like zyada surety ho jayega. Jitna debtor muh se bolega orally, to usko utna hum कंफर्म नहीं मान सकते जितना ये लीगल डॉक्यूमेंट को मान सकते. तो डेटर्स आर कन्वर्टेड इनटू बिल्स ऑफ एक्सचेंज, बिल्स रिसीवेबल है.
जिनसे फ्यूचर में पैसा मिलेगा और ज्यादा श्योरिटी से बोल सकते हैं कि ये डेट को मिलेगा, राइट। लेकिन वहां पे भी हो सकता है, ड्यू डेट में दो चीजें हो सकती है, या तो पैसा मिलेगा उसका बोलते हैं हॉनरिंग ऑफ द बिल, या तो पैसा नहीं मिलेगा उसका बोलते हैं डिसऑनरिंग ऑफ द बिल। तो देयर इज अ सिचुएशन यहाँ पे भी नहीं मिले पैसे, बट लेकिन डेटर से ज्यादा हम मान सकते हैं कि मिलेगा करके, ज्यादा श्योरिटी है ना। सब डेटर्स ही है जिनको हम बिल रिसीवेबल में कन्वर्ट करते, तो डेटर क्या होगा, ज्यादा होगा जब बिल रिसीवेबल में कन्वर्ट होगा या कम होगा। डेटर में से कुछ है अमाउंट वो बिल रिसीवेबल में कन्वर्ट हुआ तो डेटर कम हो जाते हैं। तो एक काम करते हैं, बिफोर कैलकुलेटिंग लेटर्स प्रिपेयर अ डेटर अकाउंट एंड लेजर अकाउंट है तो आपको पता है कैसे रहता है लेजर अकाउंट, पर्टिकुलर्स रहता है अमाउंट डेबिट का और क्रेडिट का। लेट अस कीप इट दैट वे सिंपल। डेट कॉलम्स अब नहीं चाहिए यहाँ पे, बिकॉज ये हम ट्रेडिंग अकाउंट पीएनएल अकाउंट में भी डेट कॉलम नहीं रखते, बिकॉज ये ईयर एंड में फाइनलाइज करते अकाउंट्स को। सो व्हाट इज हियर पर्टिकुलर्स, रुपीस। नाउ डेटर क्या है, असेट है या लाइबिलिटी है? डेटर असेट है, असेट को कौन सा बैलेंस होता है? यस, वेरी गुड, असेट को डेबिट बैलेंस होता है। तो हम लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, 70,000 दिया है क्वेश्चन में, सो वी विल राइट टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 70,000। एंड डेटर्स जब बिल रिसीवेबल में कन्वर्ट होगा तो डेटर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। डेटर डेबिट बैलेंस कम होता है तो हमारे अकाउंट्स में डेबिट का अपोजिट है क्रेडिट, सो क्रेडिट में लिखेंगे बाय बिल रिसीवेबल, राइट। कितना है बिल रिसीवेबल का अमाउंट, 47,000। डेटर कम हो गया तो वी हैव शोन हियर बिल्स रिसीवेबल 47,000। ये क्या हुआ है, बिल्स ड्रॉन है ना, ड्रॉन बिल ऑन देम। फिर कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स मींस डेटर्स नेक्स्ट वीक में देंगे, वन मंथ में देंगे, बट कभी तो डेटर से पैसा मिलेगा। कलेक्शन मतलब रिसीविंग मनी फ्रॉम द डेटर्स। टेल मी, जब डेटर है 5,000 का और वो 1,000 पे करेगा तो कलेक्शन होगा उससे, तो डेटर ज्यादा होगा कि कम होगा? कम होगा, डेटर से पैसा मिल रहे तो डेटर इज अ डेबिट बैलेंस असेट। कम होगा तो अगेन क्रेडिट में लिखेंगे, सो वी विल राइट, बट कम होगा कैसे, पैसा मिल रहा है, सो व्हाट वी विल गेट मनी, सो आई विल राइट कैश बैंक अकाउंट इन ब्रैकेट, आई कैन राइट दिस इज कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, व्हाट इज द अमाउंट, अमाउंट इज 1,56,000। बट यू कैन सी दैट ओपनिंग डेटर्स में सिर्फ 70,000 पैसा आना था, लेकिन हमें कलेक्शन मिल रहा है 1,56,000 का। मतलब ये तो फर्स्ट अप्रैल में इतना मिलना था, पूरे साल में हमने और क्रेडिट में सेल किया होगा तो डेटर्स से कलेक्शन पूरे साल में हो रहा है 1,56,000। सो आई विल राइट हियर 1,56,000, आई विल राइट हियर 1,56,000. Then here bad debts recovered. What do you mean by bad debts recovered? मतलब हम जो bad debts हुआ वो हमने सोचा था ये bad debts है. What do you mean by bad debts?
बैड डेट्स मीन्स डेट्स विच आर इररिकवरेबल, मतलब हमने ये सोचा कि ये पैसा नहीं मिलने वाला तो हमने इसको बैड डेट्स डिक्लेयर किया कि वी विल नॉट गेट दिस मनी, बट वी हैव रिसीव दैट बैड डेट्स. बैड डेट्स रिकवर इज अ वेरी रेयर सिचुएशन. तुमने बैड डेट्स करके लिखा बट वो पैसा हमें रिकवर मिला, हुआ बट इट्स दिस इज अ इनकम, बट इससे डेटर कुछ इफेक्ट नहीं होता. बैड डेट्स रिकवर कहाँ आ सकता है? बैड डेट्स रिकवर विल कम इन द पीएनएल अकाउंट, इनकम है ना, तो क्रेडिट साइड में, बट दिस विल नॉट कम हियर डेटर अकाउंट में, तो डेटर में कोई इफेक्ट नहीं होता इसका. नेक्स्ट, बिल रिसीवेबल एंडोर्स टू क्रेडिटर्स. व्हाट डू यू मीन बाय दिस? दैट हु आर अवर क्रेडिटर्स? दे आर अवर सप्लायर्स टू, वी हैव टू मेक मनी. इफ अवर क्रेडिटर डिमांड्स मनी, पैसे चाहिए, हमारे पास पैसे नहीं है, तो हम एक चीज कर सकते हैं, हमारा बिल उनको, जिससे हमें फ्यूचर में, हमारा डेटर है जिससे हमें पैसे मिलना है, वो हमें फ्यूचर में पैसा देगा, तो वो बिल सब एक्सचेंज हम उसको, क्रेडिटर को दे देते, तो इसको बोलते हैं एंडोर्समेंट ऑफ बिल, बिल एंडोर्स करना. तो इससे यहाँ पे डेटर अकाउंट में उसका कोई इफेक्ट नहीं होता. डेटर अकाउंट में क्या है, हमने ऑलरेडी डेटर को बिल्स में कन्वर्ट कर दिया, तो ये वाला बिल्स भी उधर आ गया है कम हो गया करके, राइट. हम क्या करते हैं जब हमारे डेटर्स को बिल्स में कन्वर्ट करते तो डेटर कम होता है. अब बिल्स एंडोर्स होगा तो यहाँ पे तो कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा डेटर अकाउंट में, राइट. यू अंडरस्टैंड व्हाट इज एंडोर्सिंग ऑफ बिल? मींस वी आर हैंडिंग ओवर द बिल, आवर बिल फ्रॉम विच वी आर सपोज टू गेट मनी इन द फ्यूचर, जिसमें फ्यूचर में हमें पैसा मिलेगा, वो हम दे देते हमारे क्रेडिटर को, किसी और को दे देते, क्योंकि हमारे पास पेमेंट करने के लिए पैसे नहीं है, फंड्स नहीं है, तो हम क्या करते, कैलकुलेटिव फंड्स होगा, सो हम क्या करते, वी गिव अवर बिल टू द क्रेडिटर, दैट इज नोन एज एंडोर्सिंग ऑफ द बिल टू द क्रेडिटर, बट दिस विल नॉट इफेक्ट हियर. देन बिल्स, बिल रिसीवेबल डिसऑनर्ड बाय कस्टमर. व्हाट डू, जैसे मैंने बोला बिल का एक लाइफ होता है, बिल का एक ड्यू डेट होता है, ड्यू डेट में पैसा मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता, तो पैसा नहीं मिला उसको बोलते बिल रिसीवेबल डिसऑनर बाय द कस्टमर. बट डिसऑनर हो गया तो क्या हम वो पैसा भूल जाएंगे? तो हम क्या करेंगे, डिसऑनर हो गया तो फिर से बिल रिसीवेबल, आई मीन डेटर बिल रिसीवेबल में कन्वर्ट होता है. अब ड्यू डेट में पैसा मिला तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बट अगर पैसा नहीं मिला तो वी कैन नॉट लीव दैट मनी ना, वी कैन नॉट लेट दैट मनी गो, भूल जाओ ऐसा नहीं कर सकते, वी वांट दैट मनी. तो हम वापस उस बिल रिसीवेबल अगर डिसऑनर हुआ तो डेटर में डेटर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, राइट. फिर से बिल रिसीवेबल डेटर में कन्वर्ट हुआ, क्योंकि हमने अगर हम किसी को पैसा देते उसे बिल साइन करके दिया बट बिल के ड्यू डेट में भी पैसा नहीं दिया तो क्या हम बोलेंगे जाने तो नहीं चाहिए पैसा? वी कैन नॉट डू दैट, देन डोंट डू बिजनेस, बिकॉज दिस वी आर टॉकिंग फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ बिजनेस. फिर वो लोग बिजनेस करने के लायक नहीं है अगर ऐसा ही पैसा गिव अप करते रहेंगे तो. वी एटलीस्ट फिर हमें फिर वो बिल रिसीवेबल क्या हो जाएगा, डेटर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो डेटर इंक्रीज हो जाएगा. सो हम क्या करेंगे, बिल रिसीवेबल डिसऑनर बाय कस्टमर से डेटर इंक्रीज होगा. डेटर डेबिट बैलेंस है, इंक्रीज होगा तो डेबिट इंक्रीज होगा, तो 5000 तो डेबिट में लिखेंगे. टू बिल रिसीवेबल क्या हुआ, ये डिसऑनर्ड, दैट इज 5000, दैट इज 5000. देन डिस्काउंट अलाउड टू कस्टमर. लास्ट लेक्चर में भी मैंने बताया था जब कस्टमर को डिस्काउंट अलाउ करेंगे तो अगर 3000 पे करना है उसको, हम उसको 100 rupees का डिस्काउंट देते अलाउ करते तो हमें 100 rupees कम मिलेगा. मीन डिस्काउंट से डेटर कम होता है, डेटर डेबिट बैलेंस कम होगा तो क्रेडिट में लिखेंगे, तो 9000 का डिस्काउंट दिया.
हम यहाँ पे लिखेंगे बाई डिस्काउंट, बाई डिस्काउंट कितना 9000, वी विल राइट 9000, देन एंडोर्स्ड बिल डिसऑनर, बिल एंडोर्स करते हैं तो कोई भी डेटर में इफेक्ट नहीं आता, बट इफेक्ट तब आता है कि हमने हमारे क्रेडिटर को बिल दिया कि हमारे पास पैसे नहीं है, कीप दिस बिल, बट ड्यू डेट में अगर क्रेडिटर को वो बिल से पैसा नहीं मिला तो देन व्हाट विल हैपन, देन दैट क्रेडिटर विल नॉट क्वेश्चन दैट पर्सन, ही विल क्वेश्चन यू ओनली। तो हमको पता चल गया ये पर्सन ने पैसा नहीं दिया, तो क्रेडिटर को तो हमने दे दिया ना पैसा, बिकॉज ड्यू डेट में भी उसको पैसा नहीं मिला, तो ही विल बी वेरी वेरी एंग्री, सो वी विल हैव टू मेक द पेमेंट। बट क्या हम वो बिल्स को भूल जाएंगे, वो बिल वाले को तो वी विल कैच होल्ड ऑफ हिम ना, वी विल से दैट वी वांट अवर मनी, तो हमारा डेटर तो बढ़ जाएगा क्योंकि हम उसको छोड़ नहीं सकते, हम उसको कहां पे लिखेंगे, बिकॉज बिल रिसीवेबल आफ्टर ऑल इज डेटर ओनली, डेटर को ही बिल रिसीवेबल में कन्वर्ट करते हैं, तो डिसऑनर हुआ तो क्या हो जाएगा, डेटर विल इंक्रीज, कोई भी बिल डिसऑनर होने दो, डेटर इंक्रीज होगा ही। सो हियर हाउ मच इट इज 3000 ना, 2 एंडोर्स्ड बिल क्या हुआ है, हाउ मच इट इज 3000 ना। नेक्स्ट सेल्स रिटर्न करेंगे तो अगर डेटर ने जो गुड्स हमने उसको सेल किया, हुई सब डेटर, आई होप ऑल ऑफ यू नो डेटर कौन होता है, कस्टमर जिसको क्रेडिट में सेल किया, उसने सेल्स रिटर्न किया तो पैसा देगा वो चीज का, अगर हमने डेटर को सेल किया तो पैसा देना पड़ेगा, बट वो सेल्स को उसने रिटर्न किया तो विल ही गिव मनी ऑफ दोस रिटर्न्स, नो ही विल नॉट गिव, तो डेटर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा ना, तो यहाँ पे लिखेंगे बाई सेल्स रिटर्न, हाउ मच इट इज 11000 ना सेल्स रिटर्न, देन बिल्स रिसीवेबल डिस्काउंटेड, टेल मी बिल्स रिसीवेबल डिस्काउंट किया, बिल्स रिसीवेबल के साथ एक प्रोविजन है जाके बैंक में डिस्काउंट कर सकते, बट उससे डेटर को क्या इफेक्ट होता है, कुछ भी नहीं, तो डेटर अकाउंट में तो ये आएगा ही नहीं, इट विल नॉट कम, देन अगर ये डिस्काउंट बिल्स रिसीवेबल डिस्काउंट किया तो नो एंट्री इन डेटर्स, बट अगर वो डिस्काउंटेड बिल डिसऑनर हुआ तो यू हैव केप्ट दिस, सी यू हैव अ बिल, यू आर इन अर्जेंट नीड ऑफ मनी, यू गो टू द बैंक, डिस्काउंटेड बिल एंड यू विल गेट द मनी, बट ड्यू डेट में अगर वो बिल से पैसा नहीं आया तो बैंक किससे पैसा लेगा, तो हम तो हमने बैंक को पेमेंट किया, बट अभी ये वाली बिल्स रिसीवेबल को तो भूल नहीं सकते, इसको तो इससे तो डेटर इंक्रीज होगा, सो हमें लिखना पड़ेगा 2 बिल्स रिसीवेबल, क्या हो रहा है यहाँ पे, डिस्काउंटेड बिल डिसऑनर्ड ना, हाउ मच 2000, नाउ कैश सेल्स क्या होता है, कैश सेल्स मीन्स सेल करना इमीडिएटली कैश लेके, टू सेल फॉर कैश इज नोन एज कैश सेल्स, देर आर स्टूडेंट्स हु गेट कंफ्यूज सीइंग कैश सेल्स मतलब सेल किया कैश में, क्रेडिट सेल्स मतलब सेल किया उधार में, और जिनको उधार में सेल करते हैं वो हमारे डेटर्स है, बट जिनको कैश में सेल करते हैं वो कुछ नहीं है, बिकॉज समय से उनसे कैश आ रहे वो इम्पोर्टेंट है, जैसे मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था, आप कोई शॉप में जाकर कुछ चीज खरीदते हो कैश देते हो तो वो शॉपकीपर आपका पूरा हिस्ट्री ज्योग्राफी नहीं पूछेगा, बिकॉज उसको क्या मतलब है,
पैसों से, तो कैश सेल्स में क्या, कैश सेल्स किया तो कैश इज कमिंग इन, तो डेटर अकाउंट में वो किधर भी नहीं आएगा। बट क्वेश्चन में हमें क्या पूछा गया है, टोटल सेल्स, वी हैव टू कैलकुलेट द टोटल सेल्स। टोटल सेल्स में हमें कैश सेल्स भी चाहिए, सो व्हेन वी टॉक हियर टोटल सेल्स, व्हाट इज टोटल सेल्स, टोटल सेल्स इज इक्वल टू कैश में जो सेल किया प्लस क्रेडिट में जो सेल किया। गेटिंग माई पॉइंट? हाउ डू यू गेट द टोटल सेल्स इन द ट्रेडिंग अकाउंट, कैश में जो सेल किया क्रेडिट में जो सेल किया। तो कैश में सेल कितना किया, दैट वी डोंट नो नाउ, कैश में कितना सेल किया, कैश में सेल किया, कैश में सेल किया हाउ मच अमाउंट, 1,68,500 प्लस हमें एक और चाहिए क्रेडिट सेल, वो हमें डेटर अकाउंट से मिलेगा। एंड यहाँ पे एक और चीज दिया है, डेटर का बैलेंस ऑन 31 मार्च 2018, ये क्या है, ईयर एंड में क्लोजिंग डेटर्स, मतलब जब हमने ईयर क्लोज किया तो कितना पैसा डेटर से मिलना बाकी है। नाउ डेटर इज अ असेट, असेट हैज डेबिट बैलेंस, बट क्लोजिंग बैलेंस इज ऑलवेज शोन ऑन द ऑपोजिट साइड। डू यू रिमेम्बर दिस 11th स्टैंडर्ड की क्लोजिंग बैलेंस हम हमेशा ऑपोजिट साइड में दिखाते, मतलब डेटर डेबिट बैलेंस है तो क्लोजिंग बैलेंस डेबिट में नहीं रहेगा, क्रेडिट साइड में रहेगा। दिस इज वेरी सी, इसलिए जब तक अकाउंट्स करोगे जो बेसिक है दैट विल नेवर चेंज, दैट विल रिमेन द सेम। इसलिए जिसका बेसिक स्ट्रांग होता है ना, उनको अकाउंट्स करने में बहुत मजा आता है, दे लाइक अकाउंट्स। बट जिनका बेसिक सी प्रॉपर नहीं है, दे विल कितना फोर्सफुली भी अकाउंट्स को, उनको सब, उनको अकाउंट से नफरत रहेगा बिकॉज उनका बेसिक सीट बराबर नहीं है। सो क्या है, क्लोजिंग बैलेंस इज ऑलवेज इन द ऑपोजिट साइड। तो डेटर बराबर असेट है, डेबिट बैलेंस है, बट ऑपोजिट साइड मतलब बाई बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस है तो सीधी रहेगा, कैरी डाउन। सो कितना है, 82,000। अभी डेटर अकाउंट को बंद करेंगे ना, बिकॉज सारा इंफॉर्मेशन जो दिया था वो हमने डाल दिया, बट ये कभी टैली नहीं होगा, क्योंकि देखो ये हमारे पास ओपनिंग में डेटर था 70,000, 70,000 से पैसा आना था, फिर भी हमें 1,56,000 डेटर से कलेक्शन आया, उसके बाद भी 82,000 और मिलना बाकी है। मतलब पूरे साल में हमने क्रेडिट में भी सेल किया होगा, वो क्रेडिट सेल दिया ही नहीं है। मीन जब ये अकाउंट को बंद करेंगे तो हमें क्रेडिट सेल मिलेगा। गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग, कि हमने देखो ओपनिंग बैलेंस ऑफ डेटर, डेटर से 70,000 आना था, लेकिन हमें कितने डेटर्स ने पैसा दिया, 1,56,000 डेटर से पैसा रिसीव हुआ कलेक्शन, और उसके बाद भी से दैट 82,000 और मिलना बाकी है। तो सिर्फ 70,000 मिलना था, तो ये तो फिगर कहां से आया, दिस एंड दिस मींस हमने पूरे साल में और भी क्रेडिट में सेल किया होगा। सो वो कैसे मिलेगा, व्हेन यू विल सी क्रेडिट इज लुकिंग हायर तो बैलेंसिंग आता है, टू द बैलेंसिंग, क्रेडिट साइड में क्या है, 47,000 है, फिर क्या है, 1,56,000 है, देन व्हाट वी हैव, 9,000, देन वी हैव 11,000, देन वी हैव 82,000, ये सबको ऐड करो, यू विल गेट 3,05,000 एवरीवन। जरा डेबिट साइड को भी ऐड करो, 70 + 5, 75, 78, 2,000 ऐड किया, 80, विच साइड इज हैवी, 80,000 या 3,05,000, क्रेडिट साइड हैवी है, 3,05,000, सो डेबिट में भी वही टोटल लिखा। अभी माइनस करो, जो डिफरेंस मिलेगा दैट इज नोन एज क्रेडिट सेल, दैट इज नोन एज क्रेडिट सेल, दैट इज द बैलेंसिंग फिगर। ये क्या है हमारा, बैलेंसिंग फिगर, तो कितना आ रहा है, 2,25,000, एवरी वन गेटिंग दिस आंसर, 2,25,000 इज द बैलेंसिंग फिगर। हमें क्वेश्चन में क्रेडिट सेल्स नहीं पूछा,
हमें क्वेश्चन में टोटल सेल्स पूछा है, सो यहाँ पे हमें क्रेडिट सेल भी लिखेंगे 2,25,000. सो 2,25,000 एंड 1,68,500 दोनों ऐड करेंगे, वी विल गेट अवर टोटल सेल्स विच इज रुपीज 3,93,500. दिस इज वॉट वॉज आस्क इन दिस क्वेश्चन. टोटल सेल्स वॉट वॉज आस्क. सो लेट अस डू द नेक्स्ट सम नाउ. मिस्टर रंजीत सप्लाइज यू द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन टू फाइंड आउट टोटल परचेसेस. अभी हमें क्या करना है, टोटल परचेस निकालना है. टोटल परचेस कैसे मिलता है, कैश में जो परचेस करते हैं, क्रेडिट में जो परचेस करते हैं. क्रेडिट में जिनसे परचेस करते हैं वो हमारे क्रेडिटर्स है. तो यू अंडरस्टैंड हु आर अवर क्रेडिटर्स, फ्रॉम हुम वी परचेस ऑन क्रेडिट आर अवर क्रेडिटर्स. फ्रॉम हुम वी परचेस फ्रॉम क्रेडिट आर अवर क्रेडिटर्स. क्रेडिट मीन्स उधार में. ओके, नॉट पेइंग द मनी ऑन द स्पॉट, वी पे द मनी इन द फ्यूचर, उसको बोलते हैं क्रेडिट. एंड वी परचेज द गुड्स इज नोन एज और रॉ मेटीरियल. फ्रॉम हुम वी परचेज आर अवर क्रेडिटर्स. तो लेट अस ड्रॉ क्रेडिटर्स अकाउंट. क्या करेंगे, क्रेडिटर्स अकाउंट ड्रॉ करेंगे. क्रेडिटर क्या है, असेट या लाइबिलिटी. क्रेडिटर वेरी गुड, इट्स अ लाइबिलिटी. लाइबिलिटी है तो कौन सा बैलेंस रहेगा क्रेडिटर को. यस, क्रेडिटर लाइबिलिटी है तो नाम में ही है क्रेडिट बैलेंस. क्रेडिटर को रहेगा क्रेडिट बैलेंस. So 1 minute, I will again draw this. So how it is, particulars, rupees, particulars, rupees. Now let us see creditors ka 1/4/2017 and creditors ka 31/3/2018. When year starts on 1st April, so next year ends on 31st March. So this is the opening balance and this is the closing balance. Can you understand this? Creditor hai, to credit balance rahega. Creditor hai, to kaun sa balance rahega? It will be credit balance. So we will write on the credit side, by balance brought down. How much is the amount? 81,000. Balance is 81,000. Then we have bills payable issued. Tell me, creditors, when they want to know that exactly from us, when exactly will you make the payment? We may say anything. कल दे देंगे, नेक्स्ट वीक में देंगे, नेक्स्ट मंथ में देंगे. बट ओरल जो हम वो ओरली व्हाट वी गिव अश्योरेंस और व्हाट वी से उसका कोई देन दैट डज नॉट मेक अ लीगल ऑब्लिगेशन ऑन अस टू मेक अ पेमेंट. बट व्हेन वी साइन अ बिल्स ऑफ एक्सचेंज, बिल्स पेबल डॉक्यूमेंट जब हम साइन करते हैं तो वो लीगल डॉक्यूमेंट हो जाता है. तो वो ज्यादा मतलब हम उसको कंसिडर कर सकते हैं ऐसा वैलिड एविडेंस दैट वी हैव टू मेक अ पेमेंट ऑन द सेट डेट. जहां पे हमने साइन करके दिया वो डेट में पैसा मिलने का चांसेस ज्यादा हो जाता है. तो जब क्रेडिटर्स को बिल्स में कन्वर्ट किया तो क्रेडिटर कम होगा या ज्यादा होगा. क्रेडिटर्स को बिल्स में कन्वर्ट किया तो क्रेडिटर 1 लाख का था, 20,000 हमने लिख के दिया ये डेट में पे करेंगे, तो क्रेडिटर क्या हो जाएगा, ज्यादा होगा या कम होगा. कम होगा बिकॉज हमने उनको साइन करके दिया कि ये डेट में हम पैसा देंगे, राइट. कम होगा क्रेडिटर लाइबिलिटी, क्रेडिट बैलेंस. बट कम होगा तो क्रेडिट का उल्टा डेबिट में लिखेंगे. टू, व्हाट वी राइट, टू
bills payable. We will write two bills payable, and this is bills accepted, that we will make a payment and on the set date. Kitna pay issued hai? 53,000. 53,000. Now bills payable issued ho gaya. Now paid to creditors. When we make a payment to the creditors, creditors are the ones, our suppliers. Creditors ko agar simple language mein bolo to kya bolenge? Suppliers. Debtors ko agar simple language mein bolo to we will say customers. To suppliers ko, creditors ko humne payment kiya. So what will happen? Creditors zyada hoga ya kam hoga? Aapne udhar liya supplier se, aap usko payment karte ho, to aapka udhari kam hoga. Your credit will reduce na. So creditor kam hoga, creditor liability, credit balance kam hoga, to credit ka opposite debit karenge. To yahan pe bolenge to kya jayega bahar pay karenge, to cash bank account. Then you can write in bracket payment to creditors how much it is. $1,72,000. Now bills receivable endorse to creditors. हमने क्या किया हमारे creditors को? हमने क्या दे दिया? Bills दे दिया. Endorse का meaning क्या है? That हमें creditors को पैसा pay करना है. But हम cash नहीं दे रहे. हम उनको bills दे रहे. कि future में ये bills से पैसा मुझे मिलने वाला है. तो मैं ये बिल आपको दे देती हूँ. आई एम नॉट गिविंग यू मनी, आई एम गिविंग हैंडिंग ओवर द बिल टू यू. तो ड्यू डेट में दिस बिल से जो पैसा मिलेगा, यू टेक इट एज योर पेमेंट. गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग? बिल्स व्हाट बिल्स रिसीवेबल एंडोर्स टू क्रेडिटर का मीनिंग क्या है? कि मैंने पैसे के बदले में बिल दे दिया और अकाउंट सेटल किया, तो क्रेडिटर को बिल मिल गया, तो उनका बैलेंस क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा. कम होगा तो हमें कहाँ लिखना पड़ेगा? टू बिल्स रिसीवेबल, ये क्या है? एंडोर्स्ड. अमाउंट क्या है एंडोर्स का? 27,000. सो वी विल राइट हियर 27,000. नाउ डिस्काउंट अलाउड टू सप्लायर. सप्लायर एक्चुअली डिस्काउंट अलाउड बाय सप्लायर. डिस्काउंट अलाउड बाय सप्लायर मीन्स हमें तो रिसीव हुआ डिस्काउंट. जहां पे 100 रुपीज पे करना था, 1 रुपीज का डिस्काउंट मिला. तो क्रेडिटर का बैलेंस ज्यादा होगा कि कम होगा? डिस्काउंट मिलने से जहां पे वी हैड टू पे 100 रुपीज, वी विल पे 1 रुपीज लेस. सो कम होगा तो क्रेडिटर क्रेडिट बैलेंस कम होगा तो डेबिट करेंगे. डिस्काउंट अलाउड बाय सप्लायर 7,000, तो वी विल राइट हियर टू डिस्काउंट हाउ मच? 7,000. टू डिस्काउंट 7,000. इसके बाद एंडोर्स बिल रिसीवेबल डिसऑनर्ड. ये जो हमने हमें बिल से पैसा मिलने वाला है, आई हैव अ बिल ऑफ एक्सचेंज फ्रॉम विच आई विल रिसीव द मनी इन फ्यूचर. माई क्रेडिटर इज आस्किंग फॉर पेमेंट. आई गिव हैंड ओवर द बिल टू द क्रेडिटर. तो क्रेडिटर इज नाउ साइलेंट. बट ऑन द ड्यू डेट बिल गेट्स डिसऑनर्ड. मतलब जो पैसा हमें आना था वो नहीं आया, तो वो क्रेडिटर को पैसा नहीं मिला. तो क्या होगा? क्या क्रेडिटर वो पैसा भूल जाएगा? बट क्रेडिटर का बैलेंस बढ़ जाएगा. तो यहां पे लिखेंगे, क्रेडिट में लिखेंगे बाय, क्या हुआ ये? बिल्स दिस एंडोर्स्ड dishonored.
how much it is? 3,000. So next, cash purchase. What do you mean by cash purchase? कैश परचेस क्या होता है? हाँ, कैश परचेस मीन्स वी आर परचेस्ड ऑन कैश, परचेसेस किया है एंड बाय परचेस बाय पेइंग कैश इमीडिएटली, बाय पेइंग कैश इमीडिएटली. क्रेडिटर में उसका कोई इफेक्ट नहीं आएगा, करेक्ट. बट हमें क्या बोला गया है? वी हैव बीन आस्क्ड टू प्रिपेयर टोटल परचेसेस. We have been asked to prepare total purchases. Now, what is total purchase? Cash purchase plus credit purchase. तो cash purchase दिया है यहाँ पे. So we have to note it down ना. How much it is? 197,800 plus ये तो हमें creditor account से मिलेगा. फिर क्रेडिटर ऑन 31/3/2018, ये क्लोजिंग क्रेडिटर्स है. नो, क्रेडिटर इज अ लाइबिलिटी, क्रेडिट बैलेंस, बट क्लोजिंग बैलेंस हमेशा ऑपोजिट साइड में आता है. क्रेडिट का ऑपोजिट डेबिट साइड में इधर लिखेंगे टू बैलेंस कैरीड डाउन, टू बैलेंस कैरीड डाउन. नाउ ये कितना अमाउंट है? 95,000. देखो, हमारा क्रेडिटर का ओपनिंग बैलेंस था 81,000, हमने 1,72,000 पे भी कर दिया, उसके बाद अभी भी 95,000 और भी पे करना बाकी है. क्रेडिटर को कितना पे करना था? 81,000 एंड वी हैव ऑलरेडी पेड 1,72,000 पेमेंट, स्टिल 95,000 हमें पे करना है. मींस हमने और भी क्रेडिट में परचेस किया होगा इन द ईयर. सो दैट हाउ वी विल अंडरस्टैंड. Close this balance. Close it. How much you are getting? 53,000 plus 1,72,000 plus 27 plus 7 plus 95, 3,54,000. Here also 3,54,000 because we can see endorsed bill. One minute. So, यहाँ पे जो मिलेगा वो क्या बैलेंस रहेगा? इट विल बी अवर बाय, क्या रहेगा ये? इट विल बी बाय क्रेडिट परचेसेस. दिस विल बी द बैलेंसिंग फिगर. व्हाट इज द बैलेंसिंग फिगर? बैलेंसिंग फिगर इज 2,70,000. 3,54,000 माइनस 84,000, वी गेट 2,70,000. So we got this 2,70,000. Now will we get the total purchase? 2,70,000. So how much will be the total purchase? Rupees 4,67,800. So with this, we have calculated the total purchase and with this sum is also done. With this, I end today's lecture. Thank you very much, everyone.